हेलो दोस्तों, देखिए DD फ्री डिश बॉक्स सेट टॉप बॉक्स है। अगर इसमें साउंड ना आए तो आप कैसे इसको ठीक कर सकते हैं, आपको पूरी जानकारी देंगे स्टेप बाय स्टेप। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम देखिए टीवी लगाए हुए हैं। इसमें देखिए आवाज़ भी एकदम फुल कर दे रहे हैं, फिर भी आवाज़ नहीं आ रहा है दोस्तों। और तो आइए आपको बताते हैं कैसे इसमें हम चेक करेंगे आगे का प्रोसेस। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, ये जो देखिए दोस्तों यहाँ पे डायोड लगा हुआ है। यहाँ से दोस्तों आता है, हमको मिलता है सप्लाई 12 वोल्ट। कभी कभी दोस्तों ये वोल्ट ज़्यादा भी होने से 15 वोल्ट 18 वोल्ट होने से भी तो इसमें प्रॉब्लम ऐसी आती है कि IC बार बार जल जाता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ है 12 वोल्ट। यहाँ से जब आप वोल्टेज चेक कर सकते हैं, देखिए 12 वोल्ट हमको मिल रहा है। और दोस्तों इसके बाद देखिए वोल्टेज आएगा आपका यहाँ पे, ये देखिए। इसके बाद दोस्तों ये वोल्ट देखिए IC पाता है। देखिए इस वाले पिन पे सबसे फर्स्ट वाले पिन पे वोल्टेज आता है। यहाँ पे देखिए दोस्तों 12 वोल्ट आपको मिल रहा है। उसके बाद देखिए दोस्तों ये दोनों पिनों पे 12 वोल्ट हमको मिलता है। हम आपको चेक करके दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ इस वाले पिन पे सबसे पहले वाले पिन पे 12 वोल्ट हमको प्राप्त होना चाहिए दोस्तों। हमको 12 वोल्ट यहाँ पे मिल रहा है। और इसके साइड वाले पिन पे देखिए भी वही सेम वोल्टेज आ रहा है। तो वोल्टेज दोस्तों इसका सही है। और अगर देखिए सबसे पहले हम उसको IC को भी टच करके देख लेते हैं, कहीं IC हीट तो नहीं हो रही। अगर यहाँ पे 12 वोल्ट आ रहा है और IC हीट हो रही हो तो आपको ये IC चेंज करना पड़ेगा, एकदम कंपलसरी होता है। तो दोस्तों देखिए, ये देखिए इस IC का नंबर होता है 4558 IC दोस्तों। तो इस वाले देखिए दोस्तों सेट टॉप बॉक्स में यहाँ पे 12 वोल्ट भी आ रहा है, IC भी हीट नहीं हो रही है। देखिए दोस्तों हमारे पास ये IC पड़ी हुई है, ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। तो दोस्तों इस IC को हम चेंज करके भी देख सकते हैं। अगर अधिक 12 वोल्ट यहाँ पर आपको मिल रहा हो और अगर IC हीट हो रही हो तो इसको आप कंपलसरी है, इसको चेंज करना पड़ेगा। और दोस्तों IC चेंज करने के बाद भी अगर आवाज़ ना आए तो हमको देखिए जो लास्ट वाली 2 पिने हैं, इनको आपस में ऐसे शॉर्ट करके हटाना पड़ेगा। शॉर्ट करके हटाइए। अगर थोड़ा सा भी अगर आवाज़ आए दोस्तों तो समझ लीजिए कि आपका IC एकदम सही वर्क कर रहा है। तो इस कंडीशन में दोस्तों हम क्या करेंगे, देखिए ये LED है 3 वोल्ट की। कोई भी LED आप ले सकते हैं, लाल, हरा, नीला, सफ़ेद, कुछ भी। 3 वोल्ट का LED, 3-4 वोल्ट की LED ले गए। इसका देखिए दोस्तों ये माइनस वाला पॉइंट जो है एकदम किनारे, और जो प्लस वाला है इसके जस्ट बगल में हम सोल्ड करेंगे। देखिए दोस्तों, हमने इसके लास्ट वाले पिन पे इसका आवाज़ हम देखिए बंद कर दे रहे हैं दोस्तों। देखिए हमने ये IC की देखिए लास्ट पिन पे इस LED को सोल्ड कर दिया है, और LED एकदम अच्छे से देखिए ग्लो करेगी ऐसे ही। आप यहाँ पे कोई भी LED लगा सकते हैं 3 वोल्ट की सबसे लास्ट वाली पिन पे। और जिसका निगेटिव लेग है LED का दोस्तों, ये सबसे किनारे रहेगा, सबसे लास्ट वाले पे। देखिए ये यहाँ पे सबसे किनारे वाले पिन पे दोस्तों इसका जो है माइनस वाला पॉइंट, जो कि लास्ट 2 पिन वालों पे हमको इसको सोल्ड करना है। और देखिए आवाज़ एकदम अच्छे से आ गया है। Introducing Whisper Bindass Night. ये भी up to 0% leaks all night. Whisper. चिंटू जी का स्कूल इंटरनेशनल। तो दोस्तों ऐसे भी आप DD फ्री डिश सेट टॉप बॉक्स का आवाज़ साउंड वाला जो प्रॉब्लम है फिक्स कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा। तो ये दोस्तों एक नई प्रॉब्लम थी, और ऐसा सॉल्यूशन देखिए इसको हम ढूंढे हैं। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा।